सूजी का हलवा खाने से मिलते हैं ये 6 फायदे ऑफ ईटिंग सूजी हलवा। चलिए जानते हैं। नंबर 1, शरीर को रखे एनर्जेटिक। नंबर 2, पाचन में करे सुधार। नंबर 3, हड्डियों के लिए फायदेमंद। नंबर 4, इम्यूनिटी को करे बूस्ट। नंबर 5, वजन को करे कम। नंबर 6, खून की कमी करे दूर। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड लाइक करिए।